हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त खुशहाल और आपका मेरे यूट्यूब चैनल हेल्थ यू एंड मी में स्वागत है। आज हम नॉर्मली बार बार होने वाली डिजीज़ जैसे सर्दी, खांसी व बुखार का घर पर ही नेचुरल आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट पर बात करेंगे। ये बीमारियां हमारी इम्यूनिटी को बहुत ही कम कर देती है, जिससे हम डेली हमारे वर्क्स को अच्छे से नहीं कर पाते। तो चलिए आज की ये वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे सर्दी जुखाम यानी कोल्ड के नेचुरल आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट पर। हमेशा कोल्ड होने पर हम एलोपैथीज़ की टैबलेट्स लेते हैं, पर वो कम से कम 1 वीक तक इसे ठीक नहीं कर पाती। आज हम आयुर्वेदिक हर्ब्स से बना श्वासादि काढ़ा लेने की सलाह देंगे। यह श्वासादि काढ़ा आपको नेक्स्ट डे ही जुखाम में बहुत अधिक राहत देता है। श्वासादि काढ़े को रात को सोने से पहले खाना खाने के लगभग 2 घंटे बाद में लें। यह आपको अगले दिन ही बहुत आराम देगा। नेक्स्ट डिजीज़ खांसी। खांसी होने पर हम मेडिकल शॉप्स पे जाके अपने हिसाब से ही कफ सिरप ले लेते हैं, पर यह कफ सिरप हमें खांसी से निजात नहीं दे पाती। खांसी का एक बेस्ट ट्रीटमेंट त्रिकटु चूर्ण है। त्रिकटु चूर्ण को आप प्योर हनी के साथ मिलाकर लिक करें। त्रिकटु में पिपली, मरीची और शुंठी होता है। इसे आप हनी के साथ मिलाकर दिन में 2 बार ले सकते हैं। ध्यान रखें, हनी प्योर हो, इसमें शुगर मिक्स ना हो, वरना ये खांसी को और बढ़ा देगी। इस खांसी में आप अदरक रस का भी प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट डिजीज़ बुखार। बुखार होने पर हम सभी पैरासीटामोल लेते हैं, पर हम ये नहीं जानते कि ये पैरासीटामोल हमारे अन्य बॉडी ऑर्गन्स को ख़राब कर रही है। हम ये सोचते हैं कि आयुर्वेद इलाज तो बहुत देरी से इफ़ेक्ट करेगा, पर ऐसा नहीं है दोस्तों। आप एक बार आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट लेके देखिए, ये नेक्स्ट डे ही इफ़ेक्ट देगा। और आयुर्वेदिक हर्ब्स हमारी बॉडी में इतनी अच्छी इफ़ेक्ट करती है, ये इम्यूनिटी और बॉडी पावर को बहुत अधिक बढ़ा देती है। अगर आपको बहुत तेज़ बुखार आ रहा है तो आप तुलसी के पत्तों को इकट्ठा करके उसका स्वरस निकालें और उसमें काली मिर्च यानी ब्लैक पेपर मिलाकर पी लें। आप नॉर्मल बुखार में गुड़ूची या गिलोय का क्वाथ भी ले सकते हैं। गिलोय बुखार इम्यूनिटी के लिए रामबाण औषधि है। हम चाहते हैं कि यह सभी ट्रीटमेंट ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मिल पाए और आप भी आने वाले नए ट्रीटमेंट्स को देख पाएँ। इसलिए इस वीडियो को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। थैंक यू।